कुछ हुआ क्या भैया गाड़ी में? गाड़ी में कुछ हुआ क्या भैया? सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज का राइड सीधे स्टार्ट हो रहा है बाइक से और सीधे निकला हूँ मैं बाईपास की ओर से। तो अभी जा रहे हैं हम सिवान के लिए, थोड़ा बाइक का थोड़ा चेकअप कराना, हेल्थ चेकअप। बाकी तो अभी अकेले ही आ रहे, बट आयुष भाई बोले हुए कि आने के लिए सिवान, उनसे मिल लेंगे थोड़ा। तो अभी निकल रहे हैं फिलहाल हम सिवान एजेंसी की तरफ, अपने जाएंगे बजाज शोरूम। एक ग्लव्स भी लेना है गाइस, राइडिंग ग्लव्स। चलते सिवान, देख लेंगे कितना मिलेगा राइडिंग ग्लव्स। परसों से गाइस एक और टीममेट ज्वाइन करेगा मेरा, राइडर राहुल के नाम से। उसके पास भी KTM RC है, KTM RC 200, तो वो भी ब्लॉगिंग वगैरह करता है। तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं थावे माता के दरबार पे पहुंच चुके हैं। अब इधर से निकलेंगे मीरगंज और मीरगंज से सिवान। तो भाई एक बड़ा अपडेट देता हूँ आपको, गाड़ी को मैं जो फुल रैप कराने वाला हूँ, गाड़ी को पूरा मॉडिफिकेशन स्टार्ट करने वाला हूँ बहुत जल्दी, जो कि आपको कलर डिस्कस करके बता देंगे कलर का, और थंबनेल लोगो लगा देंगे, देख सकते हो उसका क्या रिस्पांस रहेगा। उसी तरह से हम भी अपना बनाएंगे गाड़ी को। तो भाई निकल चुके हुए मीरगंज से, अब आगे मीरगंज के लिए बाईपास पकड़ लिए हुए हैं और फिर थोड़ा कम करो, फिर वगैरह इधर काट लिए हुए हैं। और यहाँ से 20 किलोमीटर दूर है गाइस सिवान अपना। यो भाई साहब धुआं धुआं कर दिया। तो फाइनली गाइस पहुंचने वाले सिवान। ओह, पल्सर RS 200 सेम बाइक, बट कुछ हुआ क्या भैया गाड़ी में? गाड़ी में कुछ हुआ क्या भैया? गाड़ी में तो हुआ है, स्टार्ट नहीं हो रही है। ठीक है, स्टार्ट नहीं, नया गाड़ी है तब भी तो ये स्टार्ट नहीं हो रही है। अभी चल रहा तेरी है, अभी यहीं पे बंद हो गई। सबसे चालू कर रहा है। हाँ, सब कुछ तो स्टार्ट ही है। प्लग चेक किए? प्लग सही है? प्लग चेक कर लीजिए, प्लग अगर सही हो तो। प्लगे में दिक्कत आता है इसका ज़्यादातर, अभी जस्ट हम लगा ले, ऑटोमेटिक बंद हो गई। ओवर हीट के चलते भी होता है इसका। ज़्यादा दूर तो नहीं गए थे अभी। हटा देखिए तो इसको, ज़्यादा दूर नहीं, प्लग हीट होता है ना, इस गर्मी का मौसम स्टार्ट हो गया है, प्लग हीट के कारण भी हो सकता है। इसको दबा के देखें, ट्राई करके देखते हैं, हीटिंग का वजह तो नहीं ना होगा। हीटिंग का कूलेंट चेक कर लीजिए, कूलेंट अगर सही होगा तो सही है। कूलेंट चेक किए? हाँ, कूलेंट चेक कर लीजिए, बाकी सब तो कूलेंट सही है। कूलेंट तो दिखाई रहा है, तो करता है, ऐसा नहीं है, चलता है इसका। कूलेंट तो ठीक ही है। एक बार स्टार्ट करके देख लीजिएगा। ये तो स्टार्ट ही नहीं हो रहा भैया। लो फ्यूल के कारण नहीं ना हो रहा है। फ्यूल तो डाले हैं
स्टार्ट हो जाना चाहिए। स्टार्ट हो गया। लग रहा है हीटिंग। ओवर हीट के चलते हुआ होगा भैया। हीटिंग का असर है ना। हाँ हीटिंग के चलते हुआ होगा। कहाँ जा रहे थे लोग? अच्छा तो चलना है क्या? सिवान चल रहे हैं बस? अच्छा चलिए कोई बात नहीं। ठीक है ठीक है भैया। और सब बढ़िया? हाँ बस बढ़िया। सो फाइनली गाइस बता गए थे भाई, उन लोग बाइक में कुछ इशू आ रहा था तो उन लोग का गाड़ी का इशू प्रॉब्लम सॉल्व कर दे, चालू ही नहीं हो रहा था तो उसका प्लग वगैरह या फिर ओवर हीट के चलते हुआ होगा। तो चलिए कोई ना, हम भी अब निकल रहे हैं अपने एजेंसी की ओर। हम भी चलते अपनी गाड़ी को दिखाने के लिए। नए वाली गाड़ी में जितना है ना पल्सर RS 200 में, नए वाले में ये दिक्कत आ रहा है ना, ओवर हीट के चलते वो कहीं ना कहीं बंद हो जा रहा है। और BS3 जो है गाइस वो सही है, वो जल्दी बंद नहीं होता है। अरे भाई बड़ा रहा है। सो फाइनली गाइस अब पहुंच चुके हैं हम अपने शिवान एजेंसी बजाज शोरूम में। तो हमको लेना है यहाँ से यू टर्न, यहाँ से हमको राइट साइड लेना है। तो आ चुके हम सिवान अपने एजेंसी बजाज शोरूम में। चाल चल रहा जो भैया ठीक बनी, मस्त बनी। रुआ होता नहीं कुछ बोले हम क्या बोली हम बताई बोल भी कुछ हो ना, बोलला से काम बस कह दे। लाइक सब्सक्राइब कमेंट कोई लाइक कहीं ब्लॉग के क्यों लाइक करो, सब्सक्राइब करो और आगे बढ़ाओ ताकि वायरल जल्दी होकर जाओ, जल्दी वायरल हो छी। और ऐसे बढ़िया हम का जिला के नाम रोशन कर जाओ। हां बिल्कुल कहीं चीजा आई चली। सो फाइनली गाइस अब निकल चुके हैं एजेंसी से। बाकी तो काम हुआ और कुछ कांच बाकी रह गया। एक साइड का तो मिल गया, एक साइड का नहीं मिल पाया। ये साइड वाला मिल गया, जो हैंडल ग्रिप था वो वाला मिल चुका है एक साइड का, एक साइड का बाकी है। तो अब निकलते हैं गोपालगंज के लिए हम भी। जिस प्रॉब्लम के लिए आए थे गाइस वो तो हो नहीं पाया, जो कि ये वाइब्रेट कर रहा है वो नहीं हो पाया। देख रहे कैसे वाइब्रेट कर रहा है। और इसका कोई उपाय जानते, बाकी तो भाई पिकअप में कोई कमी नहीं है इसका, पूरा दबा के खींचो एकदम भागती है। बस यही जो वाइब्रेट कर रहा है यही दिमाग खटका दे रहा है सबको।
भाई बच्चे मिलते तो एकदम दिल खुश हो जाता है। तो भैया यहाँ पे हुआ था एक भाई का गाड़ी खराब, थोड़ा ओवर हीटिंग के चलते थोड़ा जरूर है, प्लग का थोड़ा मतलब दाब दिया, प्लग थोड़ा सा बाहर फेंका हुआ था, उसको सही हो गया थोड़ा दाबने पे। चालू नहीं, एक दो बार मिस किया दाबने पे, तो उसके बाद से फिर से चलने लगा, स्टार्ट हो गया एक दूसरा सेल्फ। बहुत तेज लगा मुझे उधर से। टोल टैक्स पार वगैरह करके आ चुके हैं अपने जिले गोपालगंज में, सिवान से आगे गोपालगंज। तो चलते हैं सीधे घर के लिए। काम वगैरह जो करना है, काम वगैरह तो हुआ नहीं, बस थोड़ा बहुत काम हुआ, स्टैंड का काम हुआ, और बस एक ग्रिप लगा है, वो भी एक नहीं लगा, एक ही लग पाया, बस यही काम हुआ गाड़ी में। पहुंच गए हम थावे मंदिर, बस 5 मीटर की दूरी पे है। तो आ गए हम थावे मंदिर। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा गाइस, क्योंकि आज का कंटेंट मेरा बेस्ट रहा है। एक तो पहला तो हेल्प किया गाड़ी का, और दूसरा भाई एक रेस हुआ, ड्रैग रेस, बुलेट वर्सेस RS 200। तो निकल रहे सीधे हम भी घर की ओर। गोपालगंज पहुंच गए। तो फाइनली गाइस पहुंच चुके हैं अपने हम जिले गोपालगंज में। तो फाइनली गाइस हम जा रहे हैं घर के लिए। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया, और वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं जल्दी गाइस नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक लिए टेक केयर, पीस आउट।